लक्ष्मी नगर मध्ये नुकताच श्री शनिदेव जन्मोत्सव मोठ्या उत्साहात साजरा करण्यात आला यंदाचा जन्मोत्सव अनेक वर्षांनी आलेल्या श्रावण बदी अमावस्या आणि गुरुपुरुष योगाच्या दुर्मिळ संगोमामुळे विशेष ठरला ये शनि जयंती श्रावण बदी अमावस्या हरियाली अमावस्या के दिन मनाई जाती है लेकिन इस बार ये योग ऐसा आया है कि गुरुपुष्य योग के दिन गुरुवार के दिन ये ये बहुत सालों के बाद में ऐसा योग आया है तो इस शनि जयंती का महत्व ही बहुत अलग हो गया है इस वजह से लेकिन और हम लोग आज सवेरे से कल भी दिन भर यहाँ पर कार्यक्रम चले तीन दिन का कार्यक्रम चलता है तो परसों यानी बुधवार के दिन तेईस तारीख को यहाँ पे होम हवन शाही अभिषेक सुंदरकांड पाठ ये हुआ है कल चर... कल गुरुवार के दिन गुरु कोशी योग के दिन यहाँ पे दिन भर शनि देव का अभिषेक चला है उसके बाद में रात को यानी उनका महाआरती भजन संध्या इस तरह से उनका जन्म किया और आज यहाँ पे छप्पन भोग लग के भगवान जी के महाप्रसाद हुआ है तो यह हर साल सब लोग मिल के यहाँ पर ऐसा ऐसा सब मिलके करते हैं हर वर्ष की तरह इस बार भी बहुत अच्छा अद्भुत आयोजन हुआ है बरसात आई पानी आया फिर भी भक्तों का सैलाब अच्छा रहा भक्तों ने भरपूर आनंद लिया कल भी अच्छी भीड़ थी सभी के लिए आज महाप्रसाद में भी अच्छे लोग आए हैं सभी ने आनंद लिया प्रसाद का इसी तरह बना ये मंदिर की स्थापना वर्ष दो में हुई थी जब से हर वर्ष इस मंदिर में सावन माह की अमावस्या के दिन भंडारे का आयोजन भगवान जी का जन्मोत्सव मनाया जाता है और प्रतिवर्ष के अनुसार इस वर्ष भी बहुत ही अच्छा कार्यक्रम हुआ रात को बारह बजे भगवान का जन्म किया गया और आज भंडारे का आयोजन किया गया छप्पन भोग का भोग लगाया गया सुंदरकांड भजन संध्या का आयोजन किया गया धन्यवाद आज शनि जयंती है उस, उस उपलक्ष्य में यहाँ महाप्रसाद का आयोजन किया जाता है और हजारों लोग यहाँ संख्या में यहाँ महाप्रसाद का ग्रहण करते हैं और यहाँ शनि हर साल की तरह यहाँ हमारे शनि जयंती का बहुत बडा उत्सव होते ओर से शनि उत्सव की ढेर सारी शुभकामनाएं तर अशा प्रकारे लक्ष्मीनगर मध्ये श्री शनिदेव जन्मोत्सव मोठ्या भावी भक्ताने आणि उत्साहात साजरा झाला या दुर्मिळ योगावर शनिदेवाच्या आशीर्वादाने सर्व भक्तांचे कल्याण हो हीच असा दिशा